सो गाइस, मैं हूं आप सबका दोस्त प्रिंस और आप देख रहे हैं टेक प्रिंस। तो आज हम सब बात करने वाले हैं 10,000 के गेमिंग पीसी के बारे में, जिसमें कि आप GTA 5, वॉच टॉग 2, फायर क्राई 3 जैसे गेम्स खेल सकते हैं, वो भी मीडियम या हाई सेटिंग्स में। तो आज हम लोग इसी बारे में बात करने वाले हैं। तो ज़्यादा देर नहीं करके हम शुरू करते हैं। तो लेट्स गो। वेलकम गाइस। तो हम यहाँ पहले बात करने वाले हैं मदरबोर्ड के बारे में। तो मैंने जो यहाँ मदरबोर्ड परचेस किया है वो है जेब्रोनिक का Z31 मदरबोर्ड। ये मदरबोर्ड अपने टाइम में काफ़ी अच्छा मदरबोर्ड हुआ करता था और ये मदरबोर्ड आपको कम बजट में काफ़ी अच्छा गेमिंग परफॉर्मेंस दे सकता है। तो अगर आप ये मदरबोर्ड को परचेस करना चाहते हैं तो ये अमेज़न में अवेलेबल है 2000 रुपीज़ में। तो अब आती है राम की बारी। तो मैंने जो यहाँ पर राम यूज़ किया है वो है हाईनेक का DDR2 2GB राम 2 स्टिक वाला। तो ये 2 स्टिक में आपको 666 मेगाहर्ट्ज़ का पावर मिल जाता है और ये राम आपको अमेज़न में अवेलेबल हो जाएगा 500 रुपीज़ में, काफ़ी कम बजट में। तो हम बात करते हैं प्रोसेसर के बारे में। तो मैंने जो यहाँ पर प्रोसेसर यूज किया है वो है इंटेल कोर 2 क्वाइट वाला प्रोसेसर। ये आपको 1066 मेगाहर्ट्ज़ का पावर दे सकता है, जिसमें कि आप GTA 5 स्मूथली खेल सकते हैं और ये आपको अमेज़न में अवेलेबल हो जाएगा 1200 रुपीज़ में। और अब हम वो चीज़ के बारे में बात करने जा रहे हैं जिसके बिना GTA 5 चलाना नामुमकिन है, और वो है ग्राफिक्स कार्ड। तो मैंने जो यहाँ पर ग्राफिक्स कार्ड चुना है वो है Zotac का GT710 2GB वाला DDR3 ग्राफिक्स कार्ड, जो आपको अमेज़न में मिल जाएगा 3000 रुपीज़ में। तो अब हम बात करने वाले हैं कैबिनेट के बारे में। तो मैंने जो यहाँ पर कैबिनेट परचेस किया है वो BBC का गेमिंग कैबिनेट, जिसमें आपको 3.0 USB मिल जाती है और ये काफ़ी अच्छा कैबिनेट है और ये आपको कम बजट में मिल जाता है अमेज़न में, जिसका कि दाम है 1700 रुपीज़। और अब जो प्रोडक्ट आता है वो है हार्ड डिस्क। आप कोई से भी कंपनी का ले सकते हैं, इसमें कोई ये नहीं है और ये आपको अमेज़न में अवेलेबल हो जाएगा 1500 रुपीज़ में। और अब बारी आती है पावर सप्लाई की, और इसमें जो मैंने पावर सप्लाई यूज़ किया है वो है इंटेक्स और 50 UPS का पावर सप्लाई, जो कि काफ़ी अच्छा पावर सप्लाई है और ये आपको अमेज़न में अवेलेबल हो जाएगा 700 रुपीज़ में। और अब जो लास्ट प्रोडक्ट है वो है CPU फैन, जो कि आपको ऑफलाइन में मिल जाता है 100-200 रुपये के भीतर। मेरी माने आप इंटेक्स का ही CPU फैन लें, जो कि काफ़ी अच्छा फैन है और ये प्रोसेसर को हमेशा हीट होने से बचाता है। और अब मैं आपको इसके बेंचमार्क्स भी दिखा देता हूँ। दोस्तों यही था 10,000 रुपीज़ के भीतर सबसे अच्छा गेमिंग पीसी बिल्ड। अगर आपका बजट है 30,000 40,000 तो आप इस गेमिंग पीसी के बिल्ड के पीछे ना जाएं। अगर आपका बजट है 12,000 10,000 तो आप ये वीडियो देखकर बिल्कुल सही किए हैं। तो प्लीज़ गाइस, अगर आपको ये वीडियो आपको थोड़ा भी पसंद आया हो तो प्लीज़ एक लाइक कर दीजिए और सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल भी मत भूलना। अगर आपको ऐसे ही वीडियो और चाहिए, किसके बारे में चाहिए, कितना बजट के भीतर चाहिए, वो आप कमेंट में लिख सकते हैं। इसके बाद मैं वो वीडियो लाने की पूरी कोशिश करूँगा। आई नो कि मेरी आवाज़ आपको क्लियर नहीं सुनाई दे रही, तो इसके बाद मैं अपना माइक चेंज करने की पूरी कोशिश करूँगा। तो आप अगर मुझे ऐसे ही सपोर्ट करते